यहाँ पे दोस्तों हमने जो है ये डाटा शीट हमने निकाली थी जब हमने मोटर खोली थी, तो ये जेन्युइन फार्मूला है, तो इसमें हमने जेन्युइन फार्मूला डाला। तो इसी तरीके से अभी इसके टर्नों के हिसाब से इसकी टर्नें बनाएंगे, जैसा कि सबसे पहली क्वाइल की जो है 60 और 90 टर्नें बनेंगी। तो 60 90 टर्नें बनाने के बाद इसके यहाँ पे जो है कुछ स्लॉट आपको नजर आ रहे होंगे, जैसा कि 2 स्लॉट 1/12 की पिच आपको खाली नजर आ रही होगी। यहाँ पे सबसे बड़ी क्वाइल आएगी, फिर 2 क्वाइलें हमारी जो है स्टार्टिंग की क्वाइल छोटी क्वाइलों में आएंगी, जहाँ पे हमने 40 और 45 टर्नें रनिंग की दी हुई थी। तो इसी तरीके से इसका सेट हमने मुकम्मल डाल देना। अब यहाँ पे अगली क्वाइल को जब हमने स्टार्ट करना है तो इसको उल्टा बनाना स्टार्ट करना है, यानी कि बड़ी से शुरू करना है, छोटी की तरफ आना है। तो अच्छे तरीके से इनकी क्वाइलें वगैरह लॉक करके इसको जो यहाँ पे निकाल लेते हैं। क्वाइलें वगैरह लाजमी लॉक करनी पड़ती हैं, अगर लॉक नहीं करेंगे तो पूरा सेट हमारा ज़ाया हो सकता है। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे अभी इसको जो यहाँ पे हम छोटी क्वाइल यहाँ से शुरू करते हैं और छोटी क्वाइल डाल के इसका जो है कुछ इस तरीके से हमने ये सेट भी डाल देना है। तो दोस्तों यहाँ पे भी हमारे सिर्फ 2 सिरे बच के आ गए हैं। तो कुछ इस तरीके से आप मोटर को ऐसे तरीके से तैयार कर सकते हैं कि इसमें जोड़ बिल्कुल भी नहीं आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमने सिंपली क्या करना है कि इसके अंदर क्रॉस पेपर वगैरह रखना है और इसी तरीके से इसको बांध देना है और बांध के इसको जो है चेक कर लेना है।